गाइस, बैक टू माय यूट्यूब चैनल। आप सब करियर होंगे। तो अभी सुबह के तकरीबन 9:30 बजे और आप सबकी एक फेवरेट बाइक आई है मेरे पास। कौन सी फेवरेट बाइक है तो चलिए मैं आपको दिखाता हूँ इस वीडियो में। तो काफ़ी ज़्यादा राइडर की फेवरेट बाइक है और फेवरेट के बाइक के साथ साथ उस बाइक में एक फॉल्ट भी हो चुका है। क्या फॉल्ट हो गया तो उस बाइक में इंजन में से एक अजीब सी आवाज़ आ रही है और आवाज़ के साथ साथ उस बाइक में स्मोक बाइक हमारी काफ़ी ज़्यादा मार रही है। तो चलिए मैं आपको दिखाता हूँ और कौन सी राइडर की फेवरेट बाइक है। तो भाई साहब मैं आपको बता दूं वो राइडर की होंडा 160 फेवरेट बाइक है और काफ़ी ज़्यादा उसको राइडर पसंद भी करते हैं। और उस बाइक में एक इंजन में से आवाज़ है। चलिए मैं आपको दिखाता हूँ उस बाइक के इंजन में कौन सी आवाज़ भी आ रही है और बाइक जो वाइट स्मोकी मारी है हम उसको कैसे सॉल्व कर सकते हैं और आखिर आगे चल के हमारी बाइक में वो क्या प्रॉब्लम क्रिएट कर सकती है। तो वीडियो को इसके बिल्कुल नहीं करना, तो वीडियो एंड तक जरूर देखना। चलिए मैं आपको अपनी उस बाइक के पास लेके चलता हूँ, होंडा 160 के पास। और हमारी पूरी वीडियो ये इंजन की साउंड के ऊपर है। तो चलिए मैं आपको दिखाता हूँ होंडा 160 के इंजन में से कौन सी साउंड आ रही है। तो चलते हैं अपनी बाइक के पास। बाइक में एक साउंड आने लगी अजीब सी, और जब साउंड आ रही थी, जब मैंने बाइक को स्टार्ट करा तो हमारी बाइक जो थी वाइट स्मोक मार रही थी। तो चलिए मैं आपको इस बाइक को स्टार्ट भी करके दिखाता हूँ। तो वो किस चीज़ की आवाज़ है मैं आपको ये भी बताता हूँ। तो चलिए मैं इसको स्टार्ट करता हूँ। तो अब मैंने बाइक स्टार्ट करी है। तो जैसे कि आप इसमें आवाज़ सुन सकते हैं, एक आवाज़ आ रही है इस बाइक में। जैसे कि आपने इस बाइक की आवाज़ सुनी, तो ये हमारी इस बाइक का पिस्टन सीज मार चुका है। पिस्टन किस रीज़न की वजह से सीज मारा, और हमें पिस्टन डालना चाहिए, हमें सिलेंडर किट पूरी चेंज करना चाहिए। तो और ये बाइक जो है और ये वाइट स्मोक भी मार रही है। तो मैं आपको ये वाइट स्मोक भी दिखाता हूँ। तो ये हमारी बाइक जो वाइट स्मोक मार रही है, और किस रीज़न की वजह से आखिर ये उसके बाइक का पिस्टन सीज मारा, और इसमें अब हमें क्या इसमें करना चाहिए, आखिर इसका सोल्यूशन क्या है, तो मैं आपको ये बता देता हूँ। तो इस बाइक का जो था काफ़ी लॉन्ग टाइम से ये बाइक जो ऑयल का लेवल कम कर रही थी, लेकिन हमारे इस भाई ने ऑयल का नहीं ध्यान करा और इस बाइक का इंजन में भी कोई काम नहीं कराया। तो इसके चलते इस बाइक का पिस्टन सीज मार गया। सीज किस वजह से मारा, तो हम ऑयल का लेवल हमने इसका नहीं चेक करा और बाइक ऐसे चलाते रही है। आई थिंक ऑयल तो हमारी बाइक पहले से कम कर रही थी, लेकिन फिर उसके बावजूद भी हमने इस बाइक का ऑयल नहीं चेक करा है। उसकी वजह से हमारी बाइक का इस पिस्टन सीज मार गया। तो पिस्टन किधर लगा होता है मैं आपको ये बता देता हूँ। तो ये हमारा हेड है और ये हमारा ब्लॉक है जिसके अंदर पिस्टन चल रहा है, जिसकी आवाज़ आ रही है। तो हमारी इस पिस्टन में से आवाज़ आ रही है, ये वाली साउंड जो आ रही है इस पिस्टन की आवाज़ आ रही है। पिस्टन सीज मार गया और ये हमारा हेड है। तो अब इस बाइक की कनेक्टिंग रॉड बिल्कुल सही है। अगर हम ऐसे इसको चलाएंगे तो क्या होगा, 8 से 10 दिन में हमारी इस बाइक की कनेक्टिंग रॉड में पिस्टन की पिन जाम हो जाएगी और फिर हमें इस बाइक का पूरा इंजन भी ओपन करना फिर पड़ सकता है। लेकिन हाँ, आई थिंक अभी तो हमें इसका इंजन ओपन नहीं करना पड़ेगा। क्यों, खाली इस बाइक का पिस्टन सीज मारा है, गाड़ी नहीं जाम हुई है। तो हम इसका ओपन करके पूरी सिलेंडर किट चेक करेंगे। अगर सिलेंडर किट ज़्यादा कट गई होगी अंदर से तो फिर हमें सिलेंडर किट चेंज करना पड़ेगी। तो सिलेंडर किट चेंज करें वो ज़्यादा बेहतर है बाइक के लिए। तो ये हमारी होंडा 160 कार्बोरेटर वाली विदाउट इंजेक्टर बाइक। तो कभी भी अगर हमारी बाइक में ऑयल का इशू आता है, जैसे हमारी बाइक ऑयल का लेवल कम कर रही है, तो अगर ऑयल का लेवल कम कर रही है तो हमें ऑयल का लेवल का ज़्यादा ध्यान रखना चाहिए। अगर नहीं ध्यान रखेंगे तो हमारी बाइक का भी इंजन ऐसे सीज मार जाएगा। अगर हमारी बाइक ब्लैक स्मोक मार रही है तो हमारा एवरेज का इशू है, हमारी गाड़ी फ्यूल ज़्यादा खा रही है। तो वाइट स्मोक मार रही है तो हमारे बाइक में ऑयल का इशू है, जो हमारी बाइक ऑयल का लेवल कम कर रही है। जो अभी तो जैसे कि मैंने आपको बताया, ऑयल का जो लेवल हैगा हमें लाजिम ध्यान रखना है। और जो हमारी गाड़ी ब्लैक स्मोक मारेगी वो हमारा एवरेज का इशू होगा गाइस, एवरेज का। ये हमारा कार्बोरेटर भी ख़राब हो सकता है, या हमारी बाइक की चौक भी लगी हो सकती है, हमारी गाड़ी का मिक्सचर भी पूरा खुला हो सकता है। आई थिंक एवरेज से रिलेटेड कुछ भी है तो हम उसको चेक कर सकते हैं। तो ये जो हमारा ये सिर्फ ऑयल का है। तो हमारी बाइक जो वाइट स्मोक मारी तो इस बाइक का पूरा पिस्टन सीज मार चुका है, ये छोटी सी मिस्टेक की वजह से। अगर हमारे पे किसी भी कंपनी की बाइक है, अगर हमारी बाइक ऑयल का लेवल कम कर रही है तो हमें हर 4 से 5 दिन में उस बाइक का ऑयल का लेवल ज़रूर चेक कराना है। अगर नहीं चेक कराएंगे तो हमारी बाइक का कुछ हाल ऐसा हो जाएगा गाइस जो इस बाइक का हुआ है। तो अब मैं इस बाइक का पूरा इंजन तो नहीं उतारूँगा, खाली इसका हेड ब्लॉक को ओपन करूँगा और क्लच प्लेट भी लाजिम डालूंगा। और क्लच प्लेट के साथ साथ हमें इस बाइक का ऑयल फ़िल्टर भी ज़रूर चेक करना है, ऑयल वाली जाली। और ऑयल पम्प गाइस ज़रूर चेक करना। ऑयल पम्प नहीं चेक करेंगे तो जब भी प्रॉब्लम आएगी, क्यों समथिंग कभी कभी हमारी बाइक का ऑयल पम्प ख़राब हो जाता है। ऑयल पम्प जब ख़राब हो जाता है तो हमारी बाइक सीज ज़्यादा मारना शुरू कर देती है। तो हम ऑयल का
पंप भी ज़रूर चेक करेंगे। और जब हम पूरी गाड़ी कंप्लीट करें तो हमें एक चीज़ का और ध्यान रखना चाहिए, तो हमें इस बाइक का ये भी चेक करना चाहिए हमें ऑयल ऊपर इसके आ रहा है या नहीं आ रहा है। जैसे अगर ऑयल नहीं ऊपर चढ़ेगा तो हमारी बाइक फिर से सीज मारेगी 2 से 3 दिन में। तो हमें उस चीज़ का भी ध्यान रखना है, क्यों कंपनी अलग से उसमें एक नट देती है, बोल्ट देती है साइड में, तो हम उसको खोल ले, बाइक स्टार्ट करके ऑयल का ऊपर प्रेशर भी चेक कर सकते हैं, ऑयल का प्रेशर कितना आ रहा है। तो ये देखें, आई थिंक शायद नहीं पता चल पाएगा क्योंकि टंकी का अंदर है। तो इस साइड में कंपनी ने बोल्ट देती है इसमें, तो हम ऐसे चेक कर सकते हैं। ये छोटी छोटी चीज़ों से हमारी बाइक में काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम क्रिएट कर देती हैं, तो हमें इस चीज़ का ध्यान रखना चाहिए गाइस। और जब हम सारा काम करा लें तो इस बाइक में प्लग भी नया डलवाएं, और प्लग का पुराना नहीं यूज़ करें, क्योंकि जब पुराना ओल्ड प्लग हो जाएगा तो वो बहुत जल्दी ख़राब हो जाएगा, तो हमारी बाइक मिसिंग ज़्यादा करेगी, क्योंकि वो ऑलरेडी प्लग जो है ऑयल खाया हुआ होता है। और जब हम बाइक का इंजन कराए तो हमें प्लग भी नया लगवाना चाहिए। ओके गाइस, तो ये हमारी होंडा 160 है जिस बाइक का हमारा पिस्टन सीज मार चुका है।